एक आदमी ऑफिस से रात को वापस आ रहा था जब उसकी नजर एक छोटे मासूम पप्पी पर पड़ी, लेकिन उससे बहुत तेज बदबू आ रही थी जिसकी वजह से कोई पास नहीं जाता था। उसके शरीर पर बैक्टीरिया और इन्फेक्शन हो गया था। उसने उसे प्यार से नहलाया, हल्का शैम्पू लगाया, फिर स्पंज से मसाज की और एक एंटीबैक्टीरियल क्रीम लगाई ताकि इन्फेक्शन दूर हो सके। जब उसने उसे ड्रायर से अच्छी तरह सुखाया तो उसकी त्वचा साफ चमकदार हो गई और हर कोई देखकर हैरान रह गया। लेकिन जब उन्होंने उसका टैग देखा तो पता चला कि वो किसी और का पालतू था और उसका असली मालिक उसका इंतजार कर रहा था। इस तरह वो पप्पी वापस अपने घर गया और इस प्यारे पप्पी के लिए एक लाइक तो बनता ही है।